गांधी चमन इथं सोशल डेमोक्रॅटिक पार्टी ऑफ इंडियाला ध्वजारोहण करण्यास पोलिसांनी मज्जाव केल्याचा कार्यकर्त्यांचा आरोप पोलिस आणि कार्यकर्त्यांमध्ये शाब्दिक चकमक गांधी चमन परिसरातील घटना आज दिनांक पंधरा रोजी शुक्रवारी सकाळी नऊ वाजता मिळालेल्या माहितीनुसार देशाच्या स्वातंत्र्य दिनी पोलिसांनी ध्वजारोहण करण्यास विरोध केल्याचा आरोप डेमोक्रॅटिक पार्टी ऑफ इंडियाच्या कार्यकर्त्यांसह हो। पदाधिकाऱ्यांनी केला आहे आज महात्मा गांधी चमन चौकात स्वातंत्र्य दिनानिमित्त डेमोक्रॅटिक पार्टी ऑफ इंडियाच्या वतीनं ध्वजारोहणाचा कार्यक्रम आयोजित करण्यात आला होता या कार्यक्रमासाठी पोलिसांना कालच निवेदन आणि परवानगी मागितली होती पोलिसांनी परवानगी देखील दिल्याचा दावा कार्यकर्त्यांनी केला आहे मात्र आज सकाळी चमन परिसरात ध्वजारोहण करण्यास गे गेले असता पोलिसांनी ध्वज हिसकावून घेत ध्वजारोहण करण्यास रोखले यावेळी पोलिसांनी कार्यकर्त्यांकडून ध्वज हिसकावून बाचाबाची करत तिरंगा झेंडा फडकवण्यास विरोध केल्याचा आरोप कार्यकर्त्यांनी केला या घटनेदरम्यान चांगलीच बाचाबाची झाली पोलिसांची तक्रार करणार असल्याची माहिती डेमोक्रॅटिक पार्टी ऑफ इंडियाच्या कार्यकर्त्यांनी दिली शहरातील गांधी चमन येथील कार्यक्रमासाठी मंडप टाकण्यात आला होता तसेच झेंडा लावण्यासाठी पाईप पण लावण्यात आला होता पोलिसांनी पाईप आणि मंडप तात्काळ काढून घेतला पोलिसांनी सकाळी दहा वाजेच्या सुमारास कार्यकर्त्यांना ताब्यात घेऊन कदीम जालना पोलीस ठाण्यात बसवले दुपारी बारा वाजता त्यांना सोडण्यात आले

चमन पर गांधी चमन पर एक आ, अपने जो झंडे वंदन का प्रोग्राम था और पंद्रह अगस्त पर आज़ादी के ऊपर एक बीस बीस से तीस मिनट का भाषण था हमने उसमें रखा था सभी लोगों को नियंत्रण नियमतरण किया था और ऐसी जगहों पे था जहाँ पर जालना के अंदर पूरे जालना के अंदर तकरीबन यहाँ से जितने भी आंदोलन है या कोई रैली है वो सब है इस्कूल की इसकी यहाँ से आज़ादों की तादाद में जाते हैं यहाँ पर हमने भी रखा था उसके अंदर कल हमने पुलिस डिपार्टमेंट को लेटर भी दिया था इस कार्यक्रम का लेकिन आज वक्त पे आने के बाद में हमारा जो प्रोग्राम है ये दीवार को चिपक के रखा वहाँ पर एक टेंट था जिसके अंदर झंडे वंदन के लिए एक डंडा भी गाड़ा गया था पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से वो डंडे को और ऊपर टेंट उसको निकाला गया और उसके अंदर हमारे को झंडे वंदन करने से रोका गया और उसके बाद में हमको भाषण भी जो आज़ादी के ऊपर करने से रोका जा रहा है वो बड़े नया किसी भी हालत में भाषण नहीं होने देंगे और एक नगर परिषद का काम आज पुलिस डिपार्टमेंट करता हुआ नजर आ रहा उन्होंने कल कुछ बोला नहीं कोई नोटिस नहीं दिया लेकिन झंडा बंधन से रोका गया बाकी क्या यहाँ पर हम ये बोल रहे हैं हमारा कि भाई जालने के अंदर जितने भी प्रोग्राम होते हैं यही भी, भी तो सबके क्या पंद्रह अगस्त और आज़ादी के दिन को भी हमारे को परमिशन पुलिस से पंद्रह दिन पहले लेना पड़ेगा क्या इन्होंने सबको परमिशन दिया है क्या जितने भी जालने में प्रोग्राम हो रहे तो जबकि हमारे सीएम ने और कलेक्टर मैडम ने हर हर घंटा घर घर झंडे का बोले वाला है तो उसके अंदर क्या है उसके सबको घर वालों को इंस्ट्रक्शन दे वाले कैसे हमारे को एच डी पी आई को यहाँ पर एक झंडे वंदन करने से आज़ादी मनाने से रोका जा रहा है ये असंविधान बात है पुलिस डिपार्टमेंट की हम इसके सख्त मुखालिफ करते हैं उसके बारे में और हम इंशाअल्लाह अगर हमको अभी अभी भी रोका गया तो हम इलेक्शन आयोग हैं हमारे पास इलेक्शन आयोग में भी इनकी तकरार करेंगे और जहाँ पर संविधान तरीके से जो भी हम तकरार करेंगे यह बहुत गलत है यह देश के अंदर और एक पॉलिटिकल पार्टी को रोक कर यह गलत मैसेज जा रहा है हमको लगता है कहीं बीजेपी सरकार के अंदर क्या पुलिस डिपार्टमेंट दबाव में काम कर रही है यह हम पुलिस पुलिस डिपार्टमेंट से हमारा सवाल है मैं से जालना से जिला अध्यक्ष असदुल्ला रजी एसडीपीआई सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया जय हिंद जी सुधास बनसोड़े सामाजिक कार्यकर्ता जालना प्रथम मी या ठिकाणी जालना पोलीस प्रशासनाचा जाहीर निषेध करतो कारण ही एक खूप खेदाजनक बाब आहे की आम्ही आमचा स्वातंत्र्याचा दिवस देखील या ठिकाणी हर्ष आणि उल्हासामध्ये साजरा करू शकत नाहीत आणि त्यासाठी पोलीस परिमेन्शन असताना पोलिसांना परवानगीचं लेटर दिलेलं असताना त्याचं कुठलंही उत्तर संवैधानिकरित्या न देता इथल्या पोलीस प्रशासनाने किंवा इथल्या प्रशासनाने आम्हाला हा कार्यक्रम घेण्यापासून थांबवलेला आहे तर याचा मी जाहीर निषेध करतो आणि मोठ्या प्रमाणात या शासनाचा धिक्कार करतो आणि येणाऱ्या काळामध्ये आम्ही सोबत राहून मोठ्या प्रमाणात आंदोलन उभा करण्याचा या ठिकाणी शब्द देतो दे धन्यवाद घटना अशी घडली की आम्ही पंधरा ऑगस्टच्या या आनंदाच्या दिवशी झेंडावणण्याचा कार्यक्रम आम्ही या ठिकाणी घेत होतो सर्व नागरिकांना आम्ही या ठिकाणी आमंत्रित केलं होतं परंतु परवानगी नाही असं कारण देऊन इथलं प्रशासन आम्हाला हा प्रोग्राम घेऊन देत नाही आणि आम्ही त्यांना पत्र दिलेला आहे परंतु ज्याला असं म्हणतात उसकी बस तशाप्रमाणे इथला सावा गोंधळ इथला प्रशासनाचा चालू आहे माझं नाव सुदास बनसोडे सामाजिक कार्यकर्ता जालना दोस्तों आज मैं आप सभी को ये मी आपण चाहतू नाम मेरा शेख अब्दुल खुद्दूस और आज हमें यहाँ का निमंत्रण दिया गया था मैं बहुजन मुक्ति पार्टी का मराठवाड़ा सचिव हूँ और जो आजादी का दिन आज माना जाता है तो आज हमें पता चला कि आज सच में आजादी का दिन नहीं है क्योंकि आजादी के प्रोग्राम को भी रोकने का पुलिस प्रशासन द्वारा यहाँ पे कार्य चल रहा है तो हम इसका जाहिर निषेध करते हैं जाहिर विरोध करते हैं और पूरे महाराष्ट्र में हम जेल भरो आंदोलन आज के दिन यहाँ करेंगे और सभी हमारे जो बहुजन मुक्ति पार्टी के वरिष्ठ अधिकारी है इनसे एस डी पी आई और बहुजन मुक्ति पार्टी इन दोनों ने मिलकर इस प्रोग्राम का यहाँ नियोजन किया था और आने वाले समय में हम बहुत बड़े लेवल पर जेल भरो आंदोलन करने जा रहे हैं नाम मेरा शेख अब्दुल खुर्दूस